जीरा स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद होता है। यह पाचन सुधारता है, वजन कम करने में मदद करता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है, रक्त शर्करा, ब्लड शुगर और कोलेस्ट्रॉल नियंत्रित करता है और शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में सहायक है। इसमें फाइबर, आयरन, एंटीऑक्सीडेंट जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो शरीर को कई बीमारियों से बचाने में मदद करते हैं। जीरे का सेवन मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है और वसा को जलाने में मदद करता है, जिससे वजन प्रबंधन में सहायता मिलती है।